दोस्तों देख सकते हैं वैगन आर मारुति का गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। क्लस्टर मीटर में देख सकते हैं, पहले भी इसमें 2 मिस्त्री काम कर चुका है, तो नई ताला लाइट आ रहा है और नई चेक लाइट आ रहा है। देख सकते हैं आप, पूरा वायरिंग बिखेर दिया है। आगे भी दिखाते हैं आपको, आगे भी आप देख सकते हैं पूरा बिखेर दिया है। कंप्लेन था इसमें कि फ्यूल पंप वाला और इंजन चेक लाइट का फ्यूज बार बार उड़ जा रहा है। एक बार आपको लगा के दिखाते हैं कैसे उड़ रहा है। तो देख सकते हैं कैसे चिंगारी मार रहा है। जब भी लगाएंगे उड़ जाएगा। और इसका चेक लाइट भी नहीं आ रहा है, तो इसको हम चेक करते हैं और बताते हैं। तो दोस्तों फाइनली पूरा रिले चेक करने के बाद पता चला जो ये वाला रिले है, देख सकते हैं आप, इसमें क्या किया गया था कि जो बड़ा पिन नंबर होता है बड़ा वाला, उससे डायरेक्ट होता है। एक में पॉजिटिव आता है और एक डायरेक्ट रिले को ऑन करता है। तो इसमें एक नेगेटिव आता है, पॉजिटिव आता है। ये रिले को ऑन करता है और बाकी यहाँ सप्लाई आउटपुट हो जाता है। तो मिस्टेक क्या किया था, माइनस और प्लस को एक कर दिया था, इसीलिए बार बार ये फ्यूज उड़ रहा था। तो इसको हम हटाते हैं और दूसरा रिले लगाकर चेक करते हैं। देख सकते हैं दूसरा रिले लगाए, फ्यूज देख सकते हैं, बढ़िया फ्यूज है पूरा। अब देखिएगा फ्यूज नहीं उड़ेगा। देखिए फ्यूज लगा दिए हैं, देख सकते हैं नहीं उड़ा। और बाकी आपको चेक लाइट नहीं आ रहा है, इसमें स्कैनिंग करना पड़ेगा। स्कैनिंग करके आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। अभी भी नहीं आया है। दोस्तों आप देख सकते हैं आज हम वैगन आर का ECM, जिसको बोलते हैं इंजन कंट्रोल यूनिट या मॉड्यूल भी बोल सकते हैं, देख सकते हैं किस प्रकार से कितना बारीकी से इसका इलेक्ट्रॉनिक आइटम है। देख सकते हैं कितना बढ़िया से बनाया गया है। तो इसका ECM ख़राब हो गया है, इसीलिए चेक लाइट और इमोबिलाइजर लाइट नहीं आ रहा है। देख सकते हैं यही गाड़ी का दिमाग है। जैसे हम लोगों का माइंड काम करता है, इसी प्रकार से ये भी ख़राब हो जाएगा तो गाड़ी कोई काम का नहीं है, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगा। देख सकते हैं इसका पार्ट्स नंबर। बस लॉक निकालना ही बहुत मुश्किल है, निकालते समय टूट ही जाता है एक न एक तो टूट गया मेरे से। देख सकते हैं यहाँ का, बहुत सावधानी पूर्वक इसको निकालना पड़ा। दोस्तों आप देख सकते हैं इसका ECM रिपेयरिंग हम कर दिए हैं, ECM फिट कर दिए हैं और देख सकते हैं सब बढ़िया से फिट हो गया। और इसमें क्या दिक्कत था कि फ़ैन भी ऑटोमेटिक नहीं चलता है। बहुत प्रयास किए फ़ैन चेक करने के बाद पता नहीं चला फॉल्ट। तो एक बार आपको बैटरी लगा के स्टार्ट करके दिखाते हैं। देखिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों गाड़ी स्टार्ट हो गया है। बाकी इसमें थोड़ा वायरिंग भी दिक्कत था, देख सकते हैं अंदर दिखाते हैं। इसका वायरिंग भी पूरा बिखेरा हुआ था और भी कोई मिस्त्री काम किया था, तो इसका हम तो सब बना दिए। गाड़ी स्टार्ट हो गया, चेक लाइट भी बंद हो गया है। इसमें एक दिक्कत है कि सिर्फ ऑटोमेटिक फ़ैन नहीं चलता है, तो उसको भी हम चेक करते हैं। धन्यवाद दोस्त, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।